दोस्तों कभी कभार क्या होता है, आपकी कार में पटाखे छूटने लगती है आपकी कार और मिस फायर करने लगती है, तो आप प्लग खुलवा के उसकी चेक कराते हैं कि क्या एक्चुअली में क्या प्रॉब्लम है। तो पता चलता है कि आपकी कार में कि जो स्पार्क प्लग आते हैं उस पर ऑयल आ चुका है। तो आप उसके फटाफट धुलवा के पुछवा के आप लोग नया प्लग स्पार्क प्लग डलवा देते हैं। तो कुछ टाइम तक वो अच्छे चलता है, फिर बाद में वही प्रॉब्लम देने लगती है। तो इससे अच्छा आप क्या करें, गाड़ी का वॉल कवर पैकिंग रबड़ का आता है वो डलवा देंगे तो बेस्ट रहेगा, हमेशा के लिए सही हो जाएगा ये गाड़ी। तो दोस्तों ऐसा ना करें कि थोड़ा सा ऐसे, नहीं तो हमेशा परेशान रहेंगे।